कुछ फीलिंग्स को वर्ड्स की जरूरत नहीं होती, दिल बस उन्हें समझ जाता है। एक खामोश जुबान, सोल से सोल तक। ये एक विस्पर है, एक जेंटल सा टच जो चुपचाप खिलता है। हम सब के अंदर ये छुपे हुए इमोशंस होते हैं। ये एक कोशिश है उन्हें आवाज देने की। कभी कभी साइलेंस सबसे ज्यादा बोलती है, जिसमें अनकही कहानियां छुपी होती है। हमारे दिल जॉय, सॉरो, लव और लॉन्गिंग से धड़कते हैं। ये एक पेंटिंग में कलर्स की तरह है, लाइफ को और रियल बनाते हैं। ये ऐसे इन कलर्स को पकड़ने की कोशिश करता है, उन्हें सिंपल वर्ड्स से पेंट करने की। हम अक्सर वर्ड्स ढूंढते हैं ये कहने के लिए कि हम सच में क्या फील करते हैं, लेकिन जो सबसे डीप इमोशंस होते हैं वो शाय होते हैं, दिल के कोने में छुपे हुए, जैसे पत्ते पर ड्यू ड्रॉप या सुबह की पहली रोशनी। ये वही फीलिंग्स हैं जिन्हें हम एक्सप्लोर करेंगे, वो जो आपकी सोल को टच करती हैं। ये जर्नी आपके दिल के लिए है, फील करने के लिए, याद करने के लिए, होप करने के लिए। हम अलग अलग इमोशन से गुजरेंगे, जैसे एक शांत गार्डन से। हर मोड़ पर एक नया फूल दिखेगा, एक नया थॉट। इन वर्ड्स को एक जेंटल दोस्त बनने दो, आपका हाथ थामे हुए, आपकी साइलेंस को समझते हुए। कभी कभी दिल को बस सुनने की जरूरत होती है। चलो शुरू करते हैं। लोनलीनेस, एक शांत कमरा, एक साया जो हमारे साथ चलता है। ये दिल के गहरे कोने में एक हल्का सा दर्द है। भीड़ में भी ये रहता है। इस फीलिंग की अपनी जुबान है, आहें और लंबे इंतजार। लोनलीनेस बिन बुलाए आती है, जैसे कोई मेहमान जो बहुत देर तक रुक जाए। रातें ज्यादा लंबी लगती हैं, दिन थोड़े डलर। पर क्या ये हमेशा बुरा होता है? कभी कभी ये हमें दिखाता है कि हम कौन हैं जब कोई नहीं देख रहा होता। इस फीलिंग में पोएट्री है, एक शांत गीत जो दिल गुनगुनाता है। सुनो। अकेली राहों में दिल कुछ कहता है, खामोशी का शोर बस यही रहता है। अकेली राहों पर दिल फुसफुसाता है, खामोशी का शोर बना रहता है। लोनलीनेस एक जोर की खामोशी हो सकती है, अंदर की खाली जगहों को भरती हुई। पर शायद ये खालीपन नहीं है, शायद ये वो जगह है जो भरे जाने का इंतजार कर रही है। कभी कभी ये किसी नई चीज से पहले एक पॉज होता है। ये हमें खुद को सुनना सिखाता है। लोनलीनेस में भी एक सबक होता है, ये ह्यूमन होने का हिस्सा है। कभी कभी अकेले रहना लोनली नहीं होता, ये अपने थॉट्स को सुनने का टाइम होता है। जैसे किसी शांत झील के किनारे बैठना। बाहर की दुनिया भागती है पर यहां शांति है। सॉलिट्यूड एक अलग तरह की कंपनी है, अपनी ही सोल की कंपनी। ये शांत टाइम एक दोस्त हो सकता है जो हमें खुद को समझने में मदद करे। हम सच में क्या चाहते हैं, हम क्या सपने देखते हैं। साइलेंस जवाब लाती है। सॉलिट्यूड का मतलब पीछे छूट जाना नहीं है, ये अपने साथ रहने का चुनाव है। एक जेंटल सा एम्ब्रेस, एक सॉफ्ट सा पॉज, सांस लेने का एक पल। इमेजिन करो एक छुपा हुआ गार्डन मिल जाए, एक ऐसी जगह जहां तुम खुद हो सको। नो मास्क्स, नो प्रिटेंडिंग। सॉलिट्यूड आपकी स्पिरिट को रिचार्ज कर सकता है, एक गिफ्ट जो आप खुद को देते हो। तूफानी समुद्र में शांति का एक छोटा सा आइलैंड। लोनलीनेस के दो चेहरे हैं, सैडनेस और पीस। शांत कमरा एक कैदखाना भी हो सकता है और एक सैंक्चुअरी भी। एम्ब्रेस करो शांत पलों को, उनके पास बताने के लिए कहानियां होती हैं। कभी कभी सॉलिट्यूड में ही हमें अपनी स्ट्रेंथ मिलती है। ये ग्रोथ के लिए एक स्पेस है और एक रिमाइंडर तुम काफी हो। लव कितना खूबसूरत वर्ड है। ये लाइफ में रंग भर देता है, जैसे सनशाइन या बारिश के बाद रेनबो। इससे दिल तेज धड़कता है, चेहरे पर स्माइल आती है। लव सब कुछ बदल देता है, ऑर्डिनरी को एक्स्ट्रॉर्डिनरी बना देता है। ये कई रूपों में आता है, फैमिली, फ्रेंड्स, कोई स्पेशल। हर लव की अपनी मेलोडी होती है, एक गर्माहट जो हम में फैल जाती है। जब लव हमें टच करता है, हम सच में जिंदा फील करते हैं। लव सिर्फ बड़े बड़े जेस्चर्स नहीं है, ये छोटी छोटी चीजों में है। एक प्यार भरा वर्ड, एक हेल्पिंग हैंड, एक साथ हंसी। ये वो धागे हैं जो लव का ताना बाना बुनते हैं। ये एक ऐसी जुबान है जिसे सब दिल समझते हैं, चाहे आप कोई भी हों। लव केयरिंग, शेयरिंग और साथ होने की बात करता है, साथ रहने का एक खामोश वादा। लव का ये सैफार बहुत कीमती है। ये पेशेंस, काइंडनेस और कभी कभी हमारी अपनी स्ट्रेंथ सिखाता है। लव का रास्ता सनशाइन से भरा होता है और कभी कभी सायोन से भी। ये एक कंप्लीट एक्सपीरियंस है जिसमें ब्यूटी भी है और चैलेंज भी। लव हमें वल्नरेबल बनाता है पर स्ट्रांग भी। ये वो कलर है जो लाइफ को विविड बनाता है और वो फीलिंग जो हमें पूरा करती है। लव के साथ कभी कभी दर्द भी आता है, जैसे गुलाब के साथ कांटा। जो दिल प्यार करता है उसे चोट भी लग सकती है। जब एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं होती तो चुभता है, कड़वे शब्द निशान छोड़ जाते हैं। ये दर्द प्यार करने का हिस्सा है, पर
रोशनी के साथ एक साया। कभी कभी आंसू हमारे साथी बन जाते हैं, दिल का दर्द बयान करते हैं। लेकिन दर्द हमें सिखाता है माफी, जाने देना और स्ट्रेंथ, गहराई से फील करना और फिर भी हील करना। सोचो, प्यार की राह में फूल भी हैं, कांटे भी, हंसते हंसते कभी आंसू भी हैं, बांटे भी। लव की रियलिटी जॉय और सौरो दोनों है। दर्द बांटने का मतलब भी है कि तुम अकेले नहीं हो। लव के सफर में ये पल भी शामिल होते हैं जो बॉन्ड को और स्ट्रांग बनाते हैं। दर्द अंत नहीं है, ये कहानी का हिस्सा है। ये लव के लिए हमारी समझ को और गहरा करता है और हमें याद दिलाता है प्यार करना मतलब पूरी तरह से फील करना। कभी कभी लोग अलग हो जाते हैं, गुड बाइज मुश्किल होते हैं। वे एक खामोशी, एक खाली जगह छोड़ जाते हैं। दिल भारी लगता है, शब्द कम पड़ जाते हैं। एक अलविदा एक चैप्टर का अंत है, कहानी का एक मोड़। जुदाई का दर्द रियल होता है, कुछ खोने का एहसास। साथ बिताई जगहें और सॉन्ग्स अब अलग लगते हैं। ये बिछड़ने का दर्द है, जुदा होने का। लेकिन दर्द में भी सच्चाई है। प्यार सच्चा था, कनेक्शन गहरा था, यादें खजाना बन जाती हैं, जो कुछ पीछे रह जाता है। एक अलविदा प्यार को खत्म नहीं करता, वो बदल जाता है, एक नया रूप ले लेता है। वो दिल के शांत कोनों में जिंदा रहता है। जुदाई हमें बदल देती है, हमें रिश्तों की कीमत और ज्यादा समझने लगती है। ये हमें सिखाती है कि कुछ भी हमेशा नहीं रहता और पलों को चेरिश करना। गुड बाय कहना कभी आसान नहीं होता, पर यह लाइफ के सफर का हिस्सा है। हर गुड बाय के साथ एक सबक होता है, लाइफ और लव की एक गहरी समझ। गुड बाइज हमें याद दिलाते हैं कि जो इंपॉर्टेंट है उसे करीब रखें और जाने दें जब जरूरी हो। हर अंत में एक नई शुरुआत होती है। गुड बाइज के बाद यादें रह जाती हैं, पुरानी फोटोग्राफ्स की तरह कहानियों से भरी, कभी एक स्माइल, कभी एक आंसू। यादें पास्ट की गूंज हैं जो शांत पलों में फुसफुसाती हैं। वो इसमें बुनी हुई हैं कि हम कौन हैं। ये यादें मीठी हो सकती हैं जैसे किसी भूले हुए फूल की खुशबू, या थोड़ी उदास जो खो गया है उसकी याद दिलाने वाली। पर वो हमारी साथी हैं, धूप और बारिश में हमारे साथ चलती हैं। वो सिखाती हैं, कंफर्ट देती हैं और दिखाती हैं कि हम कितना आगे आ गए हैं। जब कोई बिछड़े, यादें रह जाती हैं, दिल के कोने में कहानियां कह जाती हैं। जब कोई चला जाता है, यादें रह जाती हैं, दिल के कोने में कहानियां कहती हुई। हंसी, आंसू, प्यार और दोस्ती की कहानियां। यादें एक कीमती विरासत हैं, एक ऐसा खजाना जिसे वह किसी चुरा नहीं सकता। सबसे अंधेरी रात में भी होप होती है, एक छोटा सा चमकता तारा, एक दूर की रोशनी। होप हमें चलाते रखती है जब हालात मुश्किल होते हैं। ये फुसफुसाती है कि कल बेहतर होगा, सूरज फिर उगेगा जरूर। होप हमारे अंदर की आवाज है, हार मत मानो। दर्द और सौरव बादलों की तरह हैं, पर उनके पीछे सूरज चमकता है। होप ये जानना है कि बादल छंट जाएंगे। ये अगले दिन का सामना करने की स्ट्रेंथ है, नई शुरुआत में बिलीव करने की। होप निराशा को डिटर्मिनेशन में बदल सकती है, दुनिया को रंग से भर सकती है। ये अंधेरे में आपका हाथ थामने वाला दोस्त है। रात कितनी भी गहरी, सुबह तो आएगी। उम्मीद की किरण नया सवेरा लाएगी। रात हमेशा नहीं रहती, हर दिन एक फ्रेश स्टार्ट होता है। और फिर है शांति, सुकून। तूफान के बाद एक शांत नदी जैसी शांति। ये शांति एक कीमती गिफ्ट है, दिल में एक ठहराव। ये प्रॉब्लम्स न होने के बारे में नहीं है, बल्कि हम उनका सामना कैसे करते हैं उसके बारे में है। शांत मन से, स्थिर दिल से। पीस शोर भरी दुनिया में एक शांत कोना है। लाइफ के बहाव की एक जेंटल सी एक्सेप्टेंस। ये तब आती है जब हम गसा छोड़ देते हैं, जब हम माफ कर देते हैं, जब हम प्रेजेंट में जीते हैं, कल या आने वाले कल की चिंता किए बिना। पीस हमें घेर लेती है, हमें सेफ फील कराती है। ये एक लंबे सफर के बाद दिल का शांत बंदरगाह है। जैसे ही हम इमोशंस के इस सफर को खत्म कर रहे हैं, आई होप इन शब्दों ने आपको टच किया होगा। लाइफ लोनलीनेस, लव, दर्द, यादों, होप और पीस का मिक्स है। हर फीलिंग का अपना सबक होता है। वो हमें ह्यूमन बनाती है, हमें वो बनाती हैं जो हम हैं। कौन सी फीलिंग आपके साथ रह गई? आपके दिल की गूंज का यहाँ वेलकम है।